सो गाइज आज मैं अपने बर्ड्स की कॉलोनी में जैसे ही छत पर गया और मैंने उनका दाना पानी किया, उसके बाद गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रही थी तो मैं अपने बर्ड्स को लेकर नीचे आ रहा था। तो मेरी नज़र जाती है दोस्तों मीटर के ऊपर रखे हुए यहाँ पर एक घोंसले के ऊपर, जो कि मैंने आपको पिछले वीडियो में दिखाया था। इसके अंदर दोस्तों 2 अंडे थे और यहाँ पर अभी फीमेल बैठी हुई है। तो मैंने सोचा क्यों ना इनके अंडों को देखा जाए कि इसमें से बच्चे निकले हैं या फिर नहीं निकले हैं। पर दोस्तों ये यहाँ से हटने का नाम ही नहीं ले रही थी और अपने अंडों के ऊपर बहुत ही तेज़ी से बैठी हुई थी दोस्तों ये बर्ड। तो मैंने सोचा क्यों ना थोड़ी देर इंतज़ार किया जाए। थोड़ी देर इंतज़ार करने के बाद जब वो बर्ड वहाँ से उड़कर चला गया तो मेरी इच्छा हुई अब देखा जाए इसके अंदर क्या है दोस्तों। फटाक से मैंने जैसे ही देखा तो इसके अंदर हमें यहाँ पर बहुत ही सुंदर से 2 चिक्स देखने को मिलते हैं और देख सकते हैं दोनों ही चिक्स कितने ज़्यादा हेल्दी हैं दोस्तों। तो कैसा लगा वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएं।